Hi everyone, let's discuss the objectives of subsidiary books. So आइए शुरू करते हैं. तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारे सामने, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन इन वन सेंटेंस. सो इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, विच ट्रांजेक्शन आर रिकॉर्डेड इन परचेज बुक. सो द आंसर इज क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स आर रिकॉर्डेड इन द परचेज बुक. नेक्स्ट इज Which sales are recorded in sales book? So the answer is credit sales of goods are recorded in sales book. Which transactions are recorded in journal proper book? So the transactions which do not fit into any other subsidiary books are recorded in journal proper book, which include credit purchase of asset, credit sale of asset, adjustment entries, closing entries, opening entries, rectification entries, and so on. This should be your answer. Now give one word, term, phrase for each of the following statements. So first one, a subsidiary book in which only credit purchase of goods is recorded. The key words is credit purchases, wo bhi goods ka. So the answer is purchase book, obviously. The subsidiary book in which return of goods sold on credit is recorded. Aapne udhar pe maal becha aur wo return aa gaya. That is called sales returns book, also called as returns inwards book. दोनों ही आंसर एक्सेप्टेबल होते हैं एग्जामिनेशन में. नेक्स्ट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3. अ नोट इश्यूड बाय द बायर टू द सेलर गिविंग फुल डिटेल्स ऑफ द गुड्स रिटर्न. एक बायर जब इस सेलर को गुड्स रिटर्न करता है तो बायर क्या बोलेगा कि सेलर इज द रिसीवर ऑफ द गुड्स. तो सेलर अगर गुड्स का रिसीवर है तो बायर क्या करेगा, डेबिट द रिसीवर करेगा. मतलब बायर विल डेबिट द सेलर बिकॉज ही इज रिटर्निंग द गुड्स. And that note is called debit note. And debit note will contain all the details of the goods being returned. What is the quantity, what rate it was purchased, and all those things. Next, a note issued by the seller on receipt of defective goods of customer. मैं एक seller हूँ, मेरे customer ने माल return कर दिया, मुझे वो माल मिल गया, तो I will say customer is the giver. So credit the giver बोल के I will give a note to the customer which is called as credit note. Am I clear? Next, select the most appropriate answers from the alternatives given below. Number one, the source document for recording in the sales book is. So, sales book ke andar agar kuch bhi likhna hai, to source document kya hai? So, answer is invoice. Ya uska proper naam hai outward invoice. Okay, that is the answer. Next, credit purchase of machinery. Is recorded in. उधार पे अगर हम मशीन लेगा, यानी उधार पे आप एसेट लोगे, that will come in the journal proper book. Subdivision of journal is known as subsidiary book. Entry for bad debts is recorded in the bad debts का entry is recorded in journal proper book. Bad debts का मतलब क्या होता है, कस्टमर ने आपने को पैसा नहीं दिया, कस्टमर ने उल्लू बनाया. So that is recorded in journal proper book. Clear? Next. स्टेट whether the following statements are true or false. ये true है कि false है, ये बताना है अपने को. Number one, journal is a book of secondary entry. The answer is obviously false. Journal is a book of primary entry. Assets sold on credit are entered in the sales journal. The answer is false. Assets sold on credit will be recorded in journal proper book. Sales journal का मतलब sales book होता है, याद रखना. Okay, the answer is false. Cash and credit purchases are entered in purchase book. The answer is false. Only credit purchases are entered in purchase book. OP credit purchase of goods. Cash sales are entered in the sales journal. मैंने अभी बोला कुछ देर पहले कि sales journal मतलब sales book. तो cash sales sales book में लिखता है क्या हम लोग? The answer is false. It is recorded in the cash book. Okay. Next, do you agree with the following statements? Number one, credit purchase of machinery is entered in the purchase journal. The obvious answer, disagree. बाजू में भी लिखा है वैसे तो, but disagree क्यों करते हैं हम लोग? Because machinery purchase किया आपने, उधार पे purchase किया है, so it's a case of credit purchase of an asset, and credit purchase of an asset will be recorded in the journal proper book only. Next, complete the following sentences. Number one, in journal proper only. डैश डिस्काउंट इज रिकॉर्डेड. द आंसर इज कैश डिस्काउंट. ट्रेड डिस्काउंट तो हम लोग वैसे भी बुक्स में कभी रिकॉर्ड नहीं करते. जनरल प्रॉपर बुक में कैश डिस्काउंट इज रिकॉर्डेड. नेक्स्ट, रिटर्न ऑफ गुड्स
purchased on credit to the suppliers will be entered in. उधार पे लिया हुआ goods आपने return किया, this will be entered in purchase return journal, या उसका और एक नाम है return outward journal, ऐसा भी आप answer लिख सकते हो. Okay? Assets sold on credit are entered in. Assets हम उधार पे बेचेंगे तो they are entered in journal proper book. Credit purchase of goods are recorded in. Credit purchase है वो भी goods का. So obviously the answer is purchase book. Cash book does not record the dash transaction. The answer is credit transaction. कैश बुक में उधार वाले ट्रांजैक्शंस हम बिल्कुल रिकॉर्ड नहीं करेंगे. इन परचेज बुक गुड्स परचेज्ड ऑन डैश आर रिकॉर्डेड. द आंसर इज क्रेडिट. फाइन. करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस एंड रीराइट द सेम. कैश परचेज ऑफ गुड्स आर रिकॉर्डेड इन द परचेज बुक. द आंसर इज फॉल्स. कैश परचेज ऑफ गुड्स आर रिकॉर्डेड इन कैश बुक. ओके. नेक्स्ट. स्मॉल एंड लार्ज बिजनेसेस record all transactions in subsidiary books. The answer is false. Large businesses record transactions in subsidiary books. Agar business bahut chhota hai to journal hi kafi hai. Bada business mein hi journal ko subdivide karna padta hai. Correct. Next. Calculate the following. He says ye sab calculate kijiye. Wo bolta hai purchased goods from Harish 12,000 at 7% trade discount. Wo bolta hai what is the amount of trade discount. तो 12,000 इंटू 7 अपॉन 100 करने का तो 12,784. द आंसर इज 840 रुपीस. ओके. नेक्स्ट. सोल्ड 50 शर्ट्स एट द रेट ऑफ 300 पर शर्ट एंड 40 ट्राउजर्स एट द रेट ऑफ 600 ईच. वो बोलता है व्हाट इज द अमाउंट ऑफ सेल्स. अभी 50 शर्ट बेचा 300 के हिसाब से बराबर. तो ये 50 इंटू 300 ये हो गया 15,000 रुपीस प्लस. ये हो गया 40 इंटू 600 मतलब ये हो गया 24,000 रुपीस. तो 15 प्लस 24 कितना हो गया 39,000 रुपीस. क्लियर. नेक्स्ट. सोल्ड 30 जैकेट्स एट द रेट ऑफ रुपीस 500 पर जैकेट एट 8% रेट डिस्काउंट. वो बोलता है What is the amount of trade discount? पहले आप क्या करो 30 into 500 करेंगे. So 30 into 500 करेगा तो 15,000 आएगा आंसर. और 15,000 का आप 8% कैलकुलेट करने का सो इट विल कम डाउन टू 1,200. दैट इज द अमाउंट ऑफ ट्रेड डिस्काउंट. ऑल राइट. नेक्स्ट. कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल. ये टेबल हमें कंप्लीट करना है. काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है. कैश परचेज 35,000 है. क्रेडिट परचेज 55,000 है. परचेज रिटर्न बोलते हैं मालूम नहीं. नेट परचेज 88 है. अभी कैश परचेज प्लस क्रेडिट परचेज करेंगे तो आपको टोटल परचेज ग्रॉस मिल जाएगा. सो 35 प्लस 55. सो 35 प्लस 55 इज 90,000. और नेट परचेज 88,000 है. सो परचेज रिटर्न हैज टू बी 2,000 रुपीज. 2,000 रुपये आपका परचेज रिटर्न होना चाहिए. कैश सेल्स मालूम नहीं कितना है. क्रेडिट सेल्स 60,000 है. सेल्स रिटर्न्स 3,000 रुपया है. टोटल सेल्स आपका 1,02,000 है. टोटल मतलब नेट सेल्स है बेसिकली. तो ये 1,02,000 जो है वो 3,000 माइनस होने के बाद आया है. तो आप 3,000 को ऐड कीजिए तो हो गया 1,05,000. 1,05,000 में ये 60 एडेड है. 60 को माइनस कर दीजिए सो दिस इज 45,000. दैट इज द आंसर. तो 45,000 कैश सेल्स प्लस 60,000 क्रेडिट सेल्स तो आपका टोटल सेल्स हो गया 1,05,000. 1,05,000 में से 3,000 का सेल्स रिटर्न्स है सो आपका ये नेट सेल्स है. एक्चुअली दिस इज नेट सेल्स. सो नेट सेल्स इज 1,02,000. ऑलराइट. कैश सेल्स इज 90,000 प्लस क्रेडिट सेल्स इज 1,10,000. सो कैश प्लस क्रेडिट दोनों को ऐड किया तो ग्रॉस सेल्स मिला अपने को 2,00,000. सो ग्रॉस सेल्स में से ट्रेड डिस्काउंट माइनस किया 16,000 तो ये अपने को आ जाएगा नेट सेल्स एंड नेट सेल्स विल बी 1,84,000. एम आई क्लियर. नेक्स्ट.
कैश परचेज 70,000, क्रेडिट परचेज मालूम नहीं कितना है बोलता है, ट्रेड डिस्काउंट 18,000 है और नेट परचेज इज 162। सो 162 जो है वो 18,000 ट्रेड डिस्काउंट माइनस होने के बाद हुआ है, तो 18,000 को ऐड कर लीजिए तो आपका ग्रॉस परचेज हो गया 1,80,000। 1,80,000 में 70,000 इज कैश परचेजेस, सो 1,10,000 विल बी योर क्रेडिट परचेजेस, दैट इज द आंसर। यू कैन चेक 70 कैश परचेज, 1,10,000 क्रेडिट परचेज, टोटल परचेज 1,80,000 होता है। 1,80,000 में 18,000 ट्रेड डिस्काउंट माइनस करो, सो नेट परचेजेस 162 आएगा। फाइन, नेक्स्ट वन, कैश सेल्स इज 1,20,000, क्रेडिट सेल्स इज 1,40,000, सो टोटल सेल्स इज 2,60,000। वो बोलता है आपका डेटर्स कितना है, सो जो आपने उधार में बेचा ना वही आपका डेटर्स होगा, सो आपका डेटर्स का आंसर विल बी 1,40,000। ओके, सो जो आपने उधार पे बेचा वो आपका डेटर। कैश परचेज 80,000, क्रेडिट परचेज बोलते हैं क्वेश्चन मार्क, सो दोनों को ऐड किया बोलते हैं 1,90,000 आ रहा है टोटल परचेजेस, और क्रेडिटर्स 1,10,000 है बोलते हैं, तो क्रेडिट परचेज कितना रहेगा, तो आंसर इज 1,10,000 ओनली। एम आई क्लियर? जो आपने उधार पे लिया वही आपका क्रेडिटर है। सो ये हो गया अपना सब्सिडरी बुक्स का ऑब्जेक्टिव्स। आइए अभी हम कैश बुक का भी ऑब्जेक्टिव्स साथ में कर लेते हैं। सो आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। सो व्हाट इज सब्सिडरी बुक? सब्सिडरी बुक्स मीन सब डिविजन ऑफ जर्नल, करेक्ट, दैट इज द आंसर। सब्सिडरी बुक्स मीन सब डिविजन ऑफ जर्नल। सो व्हाट इज कैश बुक? अ बुक इन विच ऑल कैश एंड बैंक ट्रांजेक्शन्स आर रिकॉर्डेड, दैट इज कॉल्ड कैश बुक। व्हाट इज द स्टेट द मीनिंग ऑफ कॉन्ट्रा एंट्री? सो कॉन्ट्रा एंट्री मीन्स एन एंट्री विच अपियर्स ऑन बोथ द साइड्स ऑफ द कैश बुक साइमल्टेनियसली, दैट इज कॉल्ड कॉन्ट्रा एंट्री, करेक्ट। नेक्स्ट, स्टेट द मीनिंग ऑफ इम्प्रेस सिस्टम ऑफ पेटी कैश बुक। तो इम्प्रेस सिस्टम मीन्स अ सिस्टम वेर इन पेटी कैशियर इज गिवन अ फिक्स्ड अमाउंट एट द बिगिनिंग ऑफ एवरी मंथ विच इज रीइंबर्स्ड एट द एंड ऑफ द मंथ डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच ही स्पेंड्स, दैट इज कॉल्ड इम्प्रेस सिस्टम। नाउ हु इज अ पेटी कैशियर? तो पेटी कैशियर इज जूनियर कैशियर हु हैंडल्स स्मॉल पेमेंट्स, और वी कैन राइट अ कैशियर अपॉइंटेड टू डील विद स्मॉल पेमेंट्स ऑफ द बिजनेस is called as petty cashier. Okay, now give one word, term or phrase for each of the following statements. Number one, a person who maintains the petty cash book, the answer is petty cashier, that is the answer. A bank account which the businessman prefers to open, obviously current account, because host of features hai current account mein jo business ke liye bahut useful hota hai. Next, petty cash book in which the payment side is ruled in suitable columns, that is called as analytical petty cash book. So analytical petty cash book mein payment side mein bahut sare columns is hote hain. The entry which is recorded on both the sides of the cash book usko contra entry karke bolte hain. Name the account which encourages personal savings, the answer is savings account, jo aam aadmi log open karta hai bank mein. Name the bank account on which overdraft facility is given to the account holder, that happens only in case of a current account. Next, select the most appropriate answers from the alternatives given below. The first one, cash column of the cash book can never have dash balance, the answer is credit balance. Why? Because cash column of the cash book represents cash account, which is a real account. Aur real account mein credit balance possibly nahi hai. क्यों पॉसिबल नहीं है? बिकॉज क्रेडिट व्हाट गोज आउट कैन नेवर बी मोर देन डेबिट व्हाट कम्स इन, वी हैव लर्न्ड इट अ मिलियन टाइम्स। इसलिए कैश कॉलम में हमेशा डेबिट बैलेंस ही होगा, इट कैन नेवर एवर शो अ क्रेडिट बैलेंस। सर कैन इट शो जीरो बैलेंस? यस, कैश इन हैंड कैन बी जीरो ना, जितना कैश आया सारा खर्च हो गया, पॉसिबल। तो जीरो बैलेंस पॉसिबल है, डेबिट बैलेंस पॉसिबल है, बट क्रेडिट बैलेंस कभी पॉसिबल नहीं है। ओके, नेक्स्ट, एन एंट्री recorded on both the sides of cash book is known as a contra entry.
एडिशनल कैश इंट्रोड्यूस्ड बाय द बिजनेस इज रिकॉर्डेड इन डैश. अभी बिजनेस में और एडिशनल कैश इंट्रोड्यूस किया, मतलब बिजनेस में और कैश आया, सो ऑब्वियस बात है कि देयर शुड कम इन द कैश बुक. नेक्स्ट, डायरेक्ट डिपॉजिट मेड बाय कस्टमर इनटू आवर बैंक अकाउंट इज रिकॉर्डेड इन द डैश साइड ऑफ द कैश बुक. अब मेरा एक कस्टमर है, डायरेक्टली मेरा अकाउंट में जाके पैसे जमा करके आता है, विच मीन्स मेरा अकाउंट में पैसा आया, मतलब माई बैंक अकाउंट रिसीव्ड मनी, सो आई विल रिकॉर्डेड ऑन द रिसिप्ट साइड ऑफ द कैश बुक, बैंक वाला कॉलम पे. नेक्स्ट, अ पर्सन हु ड्रॉज द चेक एंड साइंस ऑन इट इज नोन एज द ड्रॉअर. जो बंदा चेक बनाता है उस पर साइन करता है उसको ड्रॉअर बोलते हैं. अ फिक्स्ड अमाउंट इज डिपॉजिटेड फॉर अ फिक्स्ड पीरियड इन द आंसर इज फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट. लाइक फॉर एग्जाम्पल मेरे पास 1 लाख है, ये फिक्स्ड अमाउंट है, और ये 1 लाख मैंने 6 महीने के लिए, 1 साल के लिए बैंक में रख दिया और बैंक को बोला 6-1 साल तक मैं आऊँगा नहीं मांगने को, आप भी मेरे को देने का नहीं. दैट इज कॉल्ड फिक्स्ड डिपॉजिट. फिक्स्ड अमाउंट फॉर अ फिक्स्ड पीरियड इज केप्ट इन द बैंक. स्टेट whether द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर ट्रू और फॉल्स विद reasons. कैशबुक रिकॉर्ड्स ट्रांजैक्शंस रिलेटिंग टू रिसिप्ट्स एंड पेमेंट्स ऑफ कैश. यस, एब्सोल्युटली ट्रू. कैशबुक का रोल ही वो है, सारे कैश ट्रांजैक्शन को कैशबुक में आना ही है. डू यू एग्री विद द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स? ट्रेड डिस्काउंट इज रिकॉर्डेड इन कैशबुक. नो, वी डिसएग्री. ट्रेड डिस्काउंट इज रिकॉर्डेड नोवेयर. नेक्स्ट, पेटी कैशबुक इज अ बुक हैविंग रिकॉर्ड ऑफ बिग पेमेंट्स. द आंसर इज फॉल्स. ओनली स्मॉल पेमेंट्स. वी डिसएग्री विद दैट. स्मॉल पेमेंट्स के लिए पेटी कैशबुक होते हैं. कैश रिसीव्ड इज एंटर्ड ऑन द डेबिट साइड ऑफ द कैशबुक. यस, वी एग्री विद दिस. डेबिट साइड मीन रिसिप्ट साइड. पैसा मिला रिसिप्ट साइड में लिखते हैं हम लोग. ट्रांजेक्शन रिकॉर्डेड ऑन बोथ द डेबिट एंड क्रेडिट साइड ऑफ कैशबुक आर नोन एज कॉन्ट्रा एंट्री. यस, वी एग्री विद दैट. उसको कॉन्ट्रा एंट्री बोलते हैं. कंप्लीट द फॉलोइंग सेंटेंसेस. कैशबुक इज अ डैश जर्नल. तो सब्सिडरी जर्नल बेसिकली, टुकड़ा है ना जर्नल का. डबल कॉलम कैशबुक रिकॉर्ड्स. डबल कॉलम कैशबुक रिकॉर्ड्स ट्रांजैक्शंस रिलेटेड टू कैश एंड बैंक. अपने को सिलेबस में ऐसा वाले डबल कॉलम कैशबुक है जहां पर कैश और बैंक दो कॉलम्स है. सो कैश और बैंक का चीज रिकॉर्ड करते हैं हम लोग. सो क्रेडिट बैलेंस शोन बाय द बैंक कॉलम ऑफ द कैशबुक इज. अगर मेरा कैशबुक बैंक कॉलम में क्रेडिट बैलेंस है, मतलब बैंक मेरा क्रेडिटर है. बैंक मेरा क्रेडिटर है मतलब वो ओवरड्राफ्ट है. बैंक इज अ पर्सनल अकाउंट. सो बैंक पर्सनल अकाउंट है तो बैंक में दोनों बैलेंस पॉसिबल है. डेबिट बैलेंस भी पॉसिबल है और क्रेडिट बैलेंस भी पॉसिबल है. और अगर क्रेडिट बैलेंस दिखता है मेरा बैंक वाला कॉलम पे, मतलब वो ओवरड्राफ्ट है. बैंक मेरा क्रेडिटर है, मैंने बैंक से लोन लिया है. पेटी कैशबुक यूज फॉर रिकॉर्डिंग डैश एक्सपेंसेस. द आंसर इज पेटी एक्सपेंसेस. और यू कैन इवन राइट स्मॉल एक्सपेंसेस. इवन दैट इज एब्सोल्युटली एक्सेप्टेबल. स्मॉल एक्सपेंस बोल के भी आपने आंसर लिख दिया तो भी आपको मार्क्स मिल जाएगा. करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस एंड री राइट द सेम. नंबर वन, कैशबुक रिकॉर्ड्स कैश ट्रांजैक्शंस एज वेल एज क्रेडिट ट्रांजैक्शंस. कैशबुक रिकॉर्ड्स ओनली कैश ट्रांजैक्शंस, नो क्रेडिट ट्रांजैक्शंस. अ पर्सन हु मेंटेन्स पेटी कैशबुक इज कॉल्ड चीफ कैशियर. फॉल्स. अ पर्सन हु मेंटेन्स पेटी कैशबुक इज कॉल्ड एज पेटी कैशियर. ही इज अ जूनियर कैशियर अपॉइंटेड बाय द हेड कैशियर. कैलकुलेट द फॉलोइंग. 1,60,000 का कैश परचेज है. 10% ट्रेड डिस्काउंट है. 5% कैश डिस्काउंट है. व्हाट इज द अमाउंट ऑफ नेट परचेजेस? सो नेट परचेजेस इज 1,60,000 माइनस 10% टीडी ओनली. दैट इज द आंसर. सीडी काट के पेमेंट देंगे वो अलग बात है. कैश डिस्काउंट काट के पेमेंट देंगे दैट्स अ डिफरेंट क्वेश्चन ऑल टुगेदर. नेट परचेज का मतलब ग्रॉस प्राइस माइनस ट्रेड डिस्काउंट. दैट्स इट. इसके लिए मैंने सीडी को इग्नोर किया. वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. नेक्स्ट, कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल. सो टेबल में क्या क्या दिया है देखो. वो बोलते हैं ओपनिंग कैश बैलेंस बोलते हैं क्वेश्चन मार्क है. कैश रिसिप्ट 60,000 है. कैश पेमेंट्स 45,000 है. और नेट परचेजेस कुछ वो बोल रहा है कि 23,000 है. वो नेट परचेज नहीं होना चाहिए एक्चुअली, वो नेट बैलेंस होना चाहिए. अभी
सोचते हैं, चलो ओपनिंग बैलेंस ढूंढना है अपने को, कैश रिसीव किया हमने कितना 60, मतलब इतना अपने को रिसीव हुआ, इतना अपन ने पे किया। अभी 60,000 रिसीव हुआ, 45 अपन ने पे किया, तो लॉजिकली आपका नेट बैलेंस 15,000 रहना चाहिए, कॉमन सेंस की बात है। 60 रिसीव किया, 45 पे किया, नेट बैलेंस 15 होना चाहिए, बट नेट बैलेंस कितना है आपका 23,000 है। दैट इज पॉसिबल बिकॉज तुम्हारे पास पहले से 8,000 का ओपनिंग बैलेंस था। आई बात समझ में? ओपनिंग पेटी कैश बैलेंस इज 250, पेटी कैश रिसीव्ड इज 1750, पेटी एक्सपेंसेस पेड मालूम नहीं है, बट क्लोजिंग पेटी कैश बैलेंस इज 420 बोलते हैं। अरे ओपनिंग बैलेंस तेरा 250 था और तेरे को 1750 मिला, मतलब तेरे पास अभी 2000 रुपया पड़ा है पेटी कैश। तेरा क्लोजिंग बैलेंस अभी 420 है, मतलब ऊपर का जो भी तूने खर्चा किया ना, तो 2000 माइनस 420 करने का, सो 2000 माइनस 420 इज 1580, दैट इज योर पेटी एक्सपेंसेस पेड। ओपनिंग पेटी कैश का बैलेंस इज 400, पेटी कैश रिसीव्ड इज क्वेश्चन मार्क, पेटी कैश पेड इज 1800, क्लोजिंग पेटी कैश बैलेंस इज 250, सो लेट अस कैलकुलेट दिस। सो ओपनिंग पेटी कैश का बैलेंस है 400, पेटी कैश रिसीव्ड मालूम नहीं, ओके, एक्सपेंसेस पेड 1800 है और बाद में क्लोजिंग बैलेंस 250। अभी क्लोजिंग बैलेंस 250 जो है वो 1800 माइनस होने के बाद आया है, तो 250 में 1800 को ऐड करो, सो 250 में अगर हम 1800 को ऐड करते हैं तो वो 2050 हो जाता है। अब इसमें ओपनिंग बैलेंस 4000 है, तो 2050 में से आप ओपनिंग बैलेंस 400 है सॉरी, तो 400 को माइनस कर लीजिए, तो दिस हैज टू बी 1650। सो ओपनिंग पेटी कैश बैलेंस इज 400, उसमें वी रिसीव्ड 1650, तो आपने बस 2050 हो गया, उसमें से 1800 पे किया, तो क्लोजिंग बैलेंस 250 है, बराबर मैच होता है। ओपनिंग पेटी कैश बैलेंस मालूम नहीं, पेटी कैश रिसीव्ड 1800 है, पेटी एक्सपेंसेस पेड 2250 है, क्लोजिंग पेटी कैश बैलेंस इज 150, सो सेम लॉजिक लगाने का, क्लोजिंग बैलेंस 150 है, वो 2250 माइनस होने के बाद आया है, तो 2250 में 150 को ऐड करेंगे तो 2400 हो गया, और पेटी कैश रिसीव्ड 1800 है, सो ओपनिंग बैलेंस हैज़ टू बी 600, तो 600 प्लस 1800 करो 2400 आता है, उसमें से आप 2250 माइनस करेंगे तो बराबर 150 बैलेंस मैच होता है। एम आई क्लियर? सो आई होप दिस वीडियो वॉज वेरी वेरी यूजफुल टू यू टू रिवाइज योर ऑब्जेक्टिव्स। फॉर मेनी मोर वीडियोज लाइक दिस प्लीज़ फॉलो यूट्यूब चैनल मेंसा कॉमर्स क्लासेस। बाय।